दोस्तों, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। धन्यवाद। साथियों नमस्कार, मैं सीपी सिंह, आपका स्वदेशी दवाइयों के चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, हमें मौसम के बदलते हुए या साधारण रूप से खांसी का जरूर अनुभव होता है। खांसी हमारे लिए क्यों होती है, इसका मुख्य कारण है हमारे फेफड़ों में बनता हुआ कफ जमा होगा। खांसी उसको हमारे फेफड़े में निकालने की कोशिश होगी, उसकी वजह से खांसी होगी। साथ साथ में श्वास नली में इन्फेक्शन भी होता है। अगर ये दोनों चीजें अगर कम कर दिए जाएं या फिर इनके कारण को दूर कर दिया जाए तो हमारे लिए खांसी कम होगी। मीठा कम खाएं, श्वास नली का जो इन्फेक्शन होता है वो भी हम वातावरण के अनुसार होता है, उसको भी कम किया जा सकता है। साथियों, अगर फिर भी अगर परेशानी होती है तो ये हमारे चैनल के जैसे मुताबिक है कि स्वदेशी दवाइयाँ। स्वदेशी दवाई का मतलब है कि हम स्वदेशी अपने जो दैनिक वातावरण के दैनिक प्रयोग में आने वाले जो वस्तुएं हैं उनके द्वारा ही हम इन रोगों का इलाज करें। तो लहसुन एक ऐसी चीज है जो फेफड़ों में कफ बनना बंद करता है और इन्फेक्शन भी जो श्वास नली में हो जाती है उसको भी कम करता है। अब इसका प्रयोग हम करते तो हैं, लेकिन खाने में करते हैं, चटनी बनाते हैं या वैसे भी करते हैं, तो उनका प्रयोग अलग अलग होता है। उसको जो खांसी में ये काम तो करेगा, लेकिन विशेष रूप से जो दवाई की होती है उस रूप में काम नहीं करेगा। इसलिए इसका प्रयोग बदलते हैं। प्रयोग बदलने के लिए हम ऐसा करते हैं कि करीब 100 ग्राम लहसुन की कलियां निकालें और निकाल करके उनको साफ करके अच्छी तरह से रखें। अब इनको हमें भूनना है। भूनने के लिए केवल हम एक तवे पे 1 चम्मच देसी घी रखें, उसको जब गर्म हो जाए अच्छी तरह से तब वो ये कलियां डाल दें और उसको अच्छी तरह से भूनें। सारा उसमें से पानी निकल जाना चाहिए, एकदम काली हो जाएगी, पानी निकल जाएगा। अब सारी काली हो जाए तो उनको उतार करके आप रख लीजिए, उनको ठंडा होने दीजिए। ठंडा हो जाए तो उनको एक आराम से सख्त हो जाएंगी। उनको अच्छी तरह से चूर्ण बना लीजिए। चूर्ण बना करके उसमें अपना ये इतना शहद डाल दीजिए जिससे कि वो सारे में अच्छी तरह से एक मतलब एक पेस्ट जैसा बन जाए। अब पेस्ट को रख करके एक शीशी में रख दीजिए, उठा आराम से रखें। और प्रयोग करने के लिए दवाई हमारी है। ये दवाई मतलब कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई इसके लिए मतलब ऐसा कोई मतलब तकलीफ वाला आइटम नहीं है जो हमारे लिए कभी नुकसान कर जाए। ये अच्छे ही हम लहसुन खाते ही हैं, उसको खाएंगे, लेकिन ये हमारा रूप बदला हुआ है। तो इसके प्रयोग के लिए भी बहुत गर्म है। इसके लिए हम आधा चम्मच बड़ों के लिए दें और बच्चों के लिए केवल 1/4 चम्मच दिन में 2 बार, दोनों के लिए, उन बड़ों के लिए भी और छोटों के लिए भी। अगर खांसी है तो मेरे अपने हिसाब से जैसा मैंने इसके दवाई का प्रयोग देखा है, केवल 2 दिन खाना पड़ता है। 2 दिन में ही सारे इन्फेक्शन भी खत्म हो जाता है और कफ बनना भी बंद हो जाता है और सारा जितना भी बंद हो जाता है और जितना भी कफ हो वो बाहर निकल जाता है। साथियों, ये दवाई बिल्कुल निरापद है, इसमें कोई किस्म का मतलब साइड इफेक्ट नहीं है। कृपया करके इसको यूज करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें। मेहरबानी होगी आपकी। मेरे लिए भी आपको एक थोड़ा सा मतलब जोश मिलता रहेगा कि मैं आपके लिए कुछ और नई वीडियो ला कर दूं। धन्यवाद।